हेलो गाइस, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब लोग? आई होप यू ऑल आर फाइन। और उमेश शेख चैनल पे आप सब लोगों को एक दफा फिर जो है वो वेलकम। सो आज का वीडियो जो है वो गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मजेदार होने वाला है। जैसे कि टाइटल वीडियो को देख के आप लोगों को समझ आ गया होगा कि ये वीडियो जो है वो किस बारे में है। सो यस गाइस, ये वीडियो है YPR के ट्रेनिंग के हवाले से। तो आज की वीडियो जो है वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, ना कि सिर्फ YPR राइडर्स के लिए और बल्कि जो कि दूसरे बाइकर्स हैं उन लोगों के लिए भी जो है वो आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आज की जो ये वाली जो वीलॉग है ये आपने मेरे लिए नहीं देखनी, ये वीडियो आपने देखनी है अपने लिए, क्योंकि आप लोग बाइकर्स हैं। और अभी जो आने वाला आपको मैं शॉर्ट्स दिखाने वाला हूँ उसमें मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है वो नॉलेज देने वाला हूँ, बहुत ही क्योंकि जो मैंने YPR के जो सेंटर है, रीजनल सेंटर, वहाँ पे जाकर जॉन टाउन में नियर टू द एक्सपो सेंटर तो पता ही होगा सबको। सो वहाँ पर जाके जो ट्रेनिंग हुई है और वहाँ पे क्या हमने एक्टिविटीज की हैं और कैसे जो है हमने वहाँ पर ट्रेनिंग ली है, वो सब शॉर्ट जो है वो आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रहा हूँ। और द सेकंड थिंग जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग है वो ये कि हमें क्या करना चाहिए while we are riding on the bikes. So please guys stay continue with me because अभी उमर से के साथ शॉर्ट्स बाकी हैं। सुबह सुबह नहा धो के हम पहुंचे YPR के ऑफिस और ये धोना कुछ ज़्यादा नहीं हो गया। तो वहाँ पर जो है हमने बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें सीखी और हमें वहाँ के जो ट्रेनर हैं उन्होंने हमें बताया कि YPR को जो है वो हम कैसे अच्छे तरीके से जो है वो इसकी माइलेज और इसका सब कुछ जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। और फिर हमें बताया गया कि हेलमेट का यूज़ जो है वो कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस हवाले से कि आपकी लाइफ सेविंग और इम्पैक्ट के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। अगर आप ये वीडियो गौर से देखें तो आपको आइडिया होगा कि देखें उसने किस तरह जो है वो हेलमेट क्रैश हुआ है उसका एक्सीडेंट होते हुए, और लेकिन उसके बाद भी जो है वो उसका जो है वो स्कल जो है वो मेंटेन रहा। तो अब हेलमेट जो है वो कैसे वर्क करता है, किस तरह वो हम शॉक एब्जॉर्बर है, तो ये है उसकी क्लैरिफिकेशन। सो इट इज़ अ शेल और इसके बाद जो होता है वो इसका होता है लीनियर लेयर, उसके बाद होती है इसकी पैडिंग, जिसकी वजह से जो है ये वाले जो हेलमेट हैं वो कंट्रोल करते हैं बिल्कुल ब्रेन किट को। जिस तरह ब्रेन जो है वो कवर है स्कल में, इस तरह ही ये हेलमेट हमें कवर करता है। सो उसके बाद हम निकले गाइस हमारी राइड के लिए और ये सारे जो है वो बाइकर जो हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं और बाइकर स्टार्ट नहीं हुए, इनकी बाइक्स जो है वो स्टार्ट हो चुकी हैं। और यहाँ पर जो है वो बाइक्स की कोई सेल नहीं लगी हुई, ये सारे जो है वो राइडर्स की बाइक्स हैं जो कि एक्सपो सेंटर के पास हमने राइड के लिए जो है वो निकलना था। और उससे पहले जो है वो उसके ये शॉट्स आपके सामने हैं। YPR के हवाले से आपको बताता चलूँ कि YPR बाइक जो है वो ऑफ रोड ट्रैवल, लॉन्ग ट्रैवल्स के लिए जो है वो स्पेसिफिकली डिज़ाइन की गई है, क्योंकि इट इज़ द मोस्ट कंफर्टेबल बाइक एज़ कम्पेयर टू द Honda 125 और Honda 70, जिसकी वजह से जो है वो इसकी जो है डे बाई डे जो है वो इसकी इंपॉर्टेंस जो है वो ज़्यादा होती जा रही है। सो राइड ख़त्म करने के बाद हम पहुँचे YPR के शोरूम और वहाँ पे देखे हमने डिफरेंट किस्म के मॉडल। और ये है YPR का ऑरेंज लेटेस्ट मॉडल, और लेकिन अनफेमस मॉडल, क्योंकि ये इतना ज़्यादा फेमस नहीं हुआ। और ये है YPR के दूसरे मॉडल्स, YPR सिंपल, YPR G एंड अनदर वन। डिफरेंट कलर स्कीम जो है वो आपको इसमें मिलती है और डिफरेंट किस्म के जो है वो आपको मॉडल यहाँ मिलते हैं। और ये है सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे फेमस मैट ग्रे कलर जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। Okay, so guys, I hope कि आप लोगों को जो है ये वीडियो बहुत मज़े का लगा होगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा नॉलेज था, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स थे। और आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और प्लीज़ स्टे कनेक्टेड विद मी बिकॉज अभी जो YPR के हवाले से जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो राइड होने जा रही है नेक्स्ट मंथ, एंड आई एम रियली होपफुल कि आई विल बी द पार्टिसिपेंट ऑफ दैट राइड।
सो आप लोग मेरे साथ कनेक्टेड रहिए, मेरे चैनल के साथ जो है वो बेल आइकन जो है वो प्रेस करते रहिएगा ताकि जो मेरी आने वाली वीडियोस जो है वो आपके साथ जो है वो शेयर हो सके। सो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज गाइस स्टे कनेक्टेड विद मी और उमशेक को तो हमें जरूर याद रखिएगा, क्योंकि उमशेक जो है अपने फैंस एंड फ्रेंड्स एंड फॉलोअर्स को हमेशा जो अपनी गाँव में याद रखता है। और ओके गाइस, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीलॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, गॉड ब्लेस। पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।